अगर आप काफी समय से खांसी से परेशान हैं, तो इसके लिए शहद बहुत ही यूजफुल होता है। एक गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद अच्छी तरह मिलाएं और उसका सेवन करें। इसका सेवन कई दिनों तक लगातार करने से पुरानी खांसी धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। या तो दूसरा ऑप्शन ये है कि आप शहद के साथ अदरक का रस मिला के इसका सेवन करें कई दिनों तक लगातार, इससे भी ये प्रॉब्लम ठीक होगी।